ये एक वेबसाइट मिली है जो कि सारे क्रिएटर्स के लिए बहुत उपयोगी है। इसमें सारे मीम इफेक्ट, सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे एक जगह पे, वो भी फ्री में। ये है इसका नाम, इस पर क्लिक करेंगे, ये साउंड इफेक्ट, ये एरर वाला साउंड, इसमें बोन क्रैक, बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं। इसको डाउनलोड कैसे किया जाएगा वो भी बताता हूँ। इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड MP3 में ऑप्शन आ रहा होगा, डाउनलोड MP3 पे क्लिक। जिप डाउनलोड हो गई। इसमें इस पर क्लिक करेंगे, ये इसी तरीके से जो भी और करने हैं वो भी हो जाएंगे फ्री में। फ्री मूवी देखने के लिए एक और वेबसाइट है, उसको मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। आप लोग उस वीडियो को चैनल पे जाके उस वीडियो को भी देखें। इसमें सर्च करने का भी ऑप्शन है, इसमें मोदी जी का मीम सर्च करते हैं, यहाँ पे मोदी, ये आ गया मोदी जी। वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है, वाह मोदी जी वाह। फ्री मूवी देखने के लिए एक और वेबसाइट है, उसको मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। आप लोग उस वीडियो को चैनल पे जाके उस वीडियो को भी देखें।